Good morning. We are going to discuss the recent changes with respect to input tax credit, with respect to GSTR 9 and 9C, and then one small circular regarding the mandatory requirement of the DIN, document identification number, on any communication issued by the officer. So, ab hum in teen point ke bare mein discuss karenge. Sabse pehle hum start karte hain input tax credit ke regard mein. We all know that input tax credit new rule 36 sub rule 4 has been inserted by the notification number 49 by 2019 central tax dated 9th of October 2019. Is rule se hua kya tha? Isne ek upper capping fix kar di ki agar aapka invoice missing hai to aap kitni credit le sakte ho. Ek baar is rule ki exact language ko read karte hain. Input tax credit to be availed by a registered person in respect of the invoice or debit note, the details of which has not been uploaded. Iska matlab kya hua? Jo upload ki gayi, iske regard mein koi issue nahi hai. Uske regard mein koi baat nahi karta hai. Baaki jo main aapki conditions hai, 16-1 ya 16-2 mein jo likhi hui hai, wo restriction will apply. But jiski detail upload nahi ki gayi hai by the supplier under section 37 subsection 1 shall not exceed 20% of eligible credit. Again, one more point. Eligible credit ka 20%. Aur ye kaise nikalenge? Circular mein department ne clarify kiya, to hum jab circular ke question answer discuss karenge, wahan pe hume idea lag jayega. 20% of the eligible credit available in respect to the invoice or debit note, the details of which has been uploaded by the supplier. It means, point number one, you need to see the details which has been uploaded by the supplier. We all know that wo detail hume kaise malum chalegi. The GSTR2 is the method by which we can see the corresponding supplier has filed or has submitted the details in return under section 37 subsection 1. So wo jitni bhi details hai, usme se hum ek part hata denge jo ineligible ka hai. Ineligibility, aapne 16, 17, सभी सेक्शन पढ़े थे, उसमें मालूम है. जैसे अगर मैं एग्जांपल लेता हूं, ब्लॉक क्रेडिट का, कोई मोटर कार परचेस किया आपने, यू आर नॉट एंटाइटल्ड टू टेक द क्रेडिट, बट सपोज करो वो B2B का ट्रांजैक्शंस है, तो वो 2A में तो अपीयर हो गई, बट यू विल नॉट बी एलिजिबल. तो क्या करोगे, 2A की जितनी एंट्रीज आ रही है उसमें जितना पार्ट इन एलिजिबल है वो पार्ट हटा दीजिए. टोटलिटी की बात कर रहा हूं मैं. वो पार्ट हटाने के बाद में जो बैलेंस अमाउंट बचा वो एलिजिबल है, उतना प्लस 20%, उसका जितना भी 20% आता है उतनी क्रेडिट और ले सकते हैं, सब्जेक्ट टू दी अदर कंडीशंस. प्रैक्टिकल केस के थ्रू भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि सर्कुलर में भी दो तीन एग्जांपल दिए हुए हैं. तो यहां पे हमें दो बात क्लियर हो गई कि एक तो हमें एलिजिबल क्रेडिट देखनी है, ठीक है, और उसका 20% निकालना है. मैक्सिमम कैन बी द 20% ऑफ एलिजिबल क्रेडिट. अब मैं बात करता हूं, क्या ये रूल पहले भी कही था सर? एक आपको सेक्शन याद होगा 43 कैपिटल है, विच हैज बीन इंसर्टेड वाइड जीएसटी अमेंडमेंट एक्ट 2018, प्रोसीजर फॉर फर्निशिंग द रिटर्न एंड अवेलिंग द इनपुट टैक्स क्रेडिट. उसमें मैं सिर्फ आप लोगों को सबसेक्शन 4 की बात करना चाहता हूं, द प्रोसीजर फॉर अवेलिंग द इनपुट टैक्स क्रेडिट इन रेस्पेक्ट ऑफ द आउटवर्ड सप्लाई नॉट फर्निश शैल बी सच एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड and such procedure may include the maximum amount of the ITC not exceeding 20%. Important point, this section is not yet made effective. So agar ye section effective nahi hai, to koi rule jo iske andar prescribe kiya gaya hai, kya wo overriding effect hai? We all know that rule cannot override the sections. This is the point which I like to share with you. One more point, Gujarat High Court has issued the notice recently to the central and the state government beside 3 other on limiting the input tax credit to the SSC in case of the details have not been uploaded by the supplier. The CBIC tweaked the ITC norms by bringing a new rule 36 sub rule 4 in CGST rule 2017, and it was notified on October 9. The section has been challenged in the High Court of the Gujarat. After the first hearing, the court issued the notice to the 5 respondents, including the GST Council, CBIC, GSTIR, and kya date fix hui hai hearing ki? Sir, 18th of December fix hui hai. But problem kya hai? Sir, hume to 28th ko return file karna hai GSTR 3B.
one more point. ये rule 9th of October को official gazette में publish हुआ. इसकी effective date क्या होगी? छोटा सा बात मैं आपको बताना चाहता हूँ. सर, डेट के रिगार्ड में तीन टाइप की पॉसिबिलिटी है. अगर कोई चेंजेस आता है और उस जब वो गजट में पब्लिश होता है उसमें वो लिख दिया जाता है ये इस डेट से इफेक्टिव होगा. कई सारे बहुत सारे चेंजेस आपने देखे होंगे जहां पे लिखा है इट विल बी इफेक्टिव फ्रॉम 1st of July 2017. इसका मतलब क्या हुआ? वो पब्लिश तो आज हुआ है बट ये रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट है. पॉइंट नंबर टू, कई रूल ऐसे होते हैं जिनके रिगार्ड में ये लिखा जाता है टू बी नोटिफाइड एट ए लेटर डेट. इसका मतलब कि वो पर्टिकुलर प्रोविजन आज की तारीख में इफेक्टिव नहीं है. गवर्नमेंट फर्दर नोटिफिकेशन इश्यू करेगी टू मेक इफेक्टिव ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रोविजन. पॉइंट नंबर थ्री, अगर कुछ भी नहीं लिखा रहता है जैसे रूल 36 अब रूल 4 की बात करता हूं, कुछ भी नहीं लिखा हुआ कि कब से ये इफेक्टिव होगा, इन दैट केस द डेट व्हेन इट इज पब्लिश्ड इन द ऑफिशियल गजट, द डेट व्हेन इट इज पब्लिश्ड इन द ऑफिशियल गजट विल बी द एप्लीकेबिलिटी डेट. तो अगर मैं रूल 36 अब रूल 4 की बात करता हूं, ये 9th ऑफ अक्टूबर 2019 से इफेक्टिव है. इसका मतलब इसने एक महीने में भी दो पार्ट कर दिए, मतलब देयर वुड बी द non-applicability of this rule on invoices pertaining up to 8th of October and 9th of October onward, ये 20% वाली capping का rule आपको देखना होगा. So एक ही महीने में दो part है ITC के. ये बातें मैं इसलिए detail में आपको बता रहा हूँ क्योंकि मालूम है हमें तीन दिन बाद में अपना GSTR 3B सारी पार्टियों का close करना है and by complying the this rule. We cannot wait कि that circular will be withdrawn by the department or Gujarat High Court या कोई भी High Court इस section को contradictory कहते हुए या remove करने के लिए कह सकती है. जो भी है वो future में change आएंगे, तब की बात हम तब करेंगे, लेकिन आज हमें तीन दिन में क्या करना है उसका हम practically discuss करते हैं. Now we like to draw your kind attention on circular number 123. पहला इसने question पूछा गया था, उन्होंने clarity दिया what are the invoices or debit note on which the restriction under rule 36 sub rule 4 will apply. तो इन्होंने clear किया कि जो document 37(1) के through नहीं होते हैं, जैसे IGST paid on the import, document issued under RCM, credit received from ISD, ये सब credit ये route नहीं होती है, outside the ambit of the 37(1) है, तो इनके ऊपर full ITC available होगी SSC को. Subject to the other conditions, that's clear. The restriction of 36(4) will be applied only on the invoices on which the credit is availed. यहाँ पे after लिखा, but मैं यहाँ पे कहूँगा on or after 9th of October. यहाँ पे पूछा गया था कि restriction जो है वो कैसे calculate करने, supplier wise, invoice wise, consolidated wise. तो answer has been given that consolidated wise. You are not required to calculate the supplier wise. Three number question, 2A, GSTR 2A. Is a dynamic document. What would be the amount of the ITC that is admissible to the taxpayer for a particular tax period in respect of the invoice or debit note whose detail has not been uploaded by the supplier? So, ये मालूम है कि 20% की capping है, but एक important point ये है कि shall not exceed 20% of the eligible ITC to the recipient of invoices or debit note the details of which has been uploaded by the supplier as on the due date of filing of the return. It means जो GSTR 1 की ड्यू डेट है, जितना उसने उस ड्यू डेट में फाइल किया है, सिर्फ वो ही इनवॉइसेस की क्रेडिट वो ले सकते हैं और प्लस 20% की कैपिंग ले सकते हैं. We all know that the last date to file the GST returns, GSTR 1, for monthly taxpayer it's 11th and for the quarterly it's 30th from the end of, after the end of the quarter. तो अब अगर किसी SSC ने 11 तक फाइल किया तो उसकी क्रेडिट तो आप सेम मंथ ले सकते हो, बट अगर किसी SSC ने अपना GSTR 12 को फाइल किया है तो उस इनवॉइसेस का जो 11 के बाद अपलोड हुआ है, यू विल नॉट बी एंटाइटल्ड टू टेक द क्रेडिट इन सेम मंथ, यू विल टेक द क्रेडिट इन द नेक्स्ट मंथ. द टैक्स पेयर मे हैव टू असर्टेन द सेम फ्रॉम हिज ऑटो पॉपुलेटेड GSTR 2A एज अवेलेबल ऑन द ड्यू डेट ऑफ द फाइलिंग ऑफ द GSTR 1 अंडर सबसेक्शन 37 अंडर सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 37. It means now you need to download which 2A for which period 2A. Sir, जब भी हम GSTR 3B file करेंगे तो पहले अभी अक्टूबर है उसमें कोई issue नहीं है, but
हम नवंबर की बात करते हैं, पहले अक्टूबर की बात कर लेते हैं। अक्टूबर में कौन सा पीरियड का रिटर्न, कौन सा पीरियड का टू ए डाउनलोड करोगे? सर 11 नवंबर को, 11 नवंबर तक का जो जीएसटीआर टू ए वो हम डाउनलोड करेंगे फॉर द मंथ ऑफ अक्टूबर, ताकि हमारी वो ड्यू डेट है उसमें वो जो जो ट्रांजेक्शन अपियर हो रहे वो हम कंसिडर करेंगे। अब मैं बात करता हूं, जब हम नवंबर मंथ का जीएसटीआर 3B फाइल करेंगे इन द मंथ ऑफ दिसंबर, तो मुझे कौन सा 2A डाउनलोड करना है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सर एक तो 2A मुझे डाउनलोड करना है फॉर द मंथ ऑफ नवंबर, विच इज अवेलेबल बाय 11th ऑफ दिसंबर, पॉइंट नंबर वन। पॉइंट नंबर टू, यू हैड टू अगेन डाउनलोड द प्रीवियस मंथ जीएसटीआर 2A। ऐसा क्यों? सोचिए, जो एसएससी 11 तारीख तक रिटर्न फाइल नहीं किया, जिसने अक्टूबर का जीएसटीआर 1 11th ऑफ नवंबर तक फाइल नहीं किया है, तो 12 तारीख से लेके 12 नवंबर से लेके 30 नवंबर तक जिस भी एसएससी ने जो जीएसटीआर 1 फाइल किया है, जो हमारे अक्टूबर मंथ के 2A में डेटा अपियर हो रहा होगा, उसको भी तो हमें नवंबर की 3B में कंसिडर करना है। क्यों? क्योंकि इन्होंने तो ये कह दिया कि जो ड्यू डेट तक अवेलेबल है सिर्फ उसकी क्रेडिट आप ले सकते हो, तो ड्यू डेट के बाद में जो अवेलेबल है उसकी क्रेडिट कब लोगे? ऑब्वियसली नेक्स्ट मंथ में। आई होप इट्स क्लियर। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, वी विल रिवर्ट। एंड ऑल्सो वी आर हैविंग द लाइव डिस्कशंस ऑन ट्यूजडे एट 5:30, सो एट देयर ऑल्सो वी कैन डिस्कस योर क्वेश्चन एंड आंसर। Now, third, the taxpayer may have to ascertain, ये point हो चुका है। अब next question है, उन्होंने कुछ example लिए हैं, example की बात हम कर लेते हैं, कि suppose करो आपके पास में जो ITC आ रहा था 2A में वो 6 लाख रुपए का था, 20% कितना हुआ? सर 1,20,000, तो कितना टोटल क्रेडिट ले सकते हैं? मैक्सिमम 720, मैक्सिमम 720। आपके पास क्रेडिट कितनी थी? सर आपके पास ITC था 10 लाख रुपए का, invoices जो भी थे उनकी टोटलिंग अगर मैं करता हूँ तो वो 10 लाख रुपए आता है, तो अपर लिमिट 10 लाख रुपए, तो यू कैन टेक द क्रेडिट ऑफ 720,000। अब नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट एग्जांपल है कि सर इनवॉइसेज जो अपियर हो रहे हैं वो 7 लाख का है, उसका 20% कितना हुआ? 1,40,000, दोनों को ऐड किया 8,40,000, यू आर एंटाइटल्ड टू टेक द क्रेडिट ऑफ 8,40,000। अब मैं कह रहा हूं थर्ड केस में, मान लीजिए 8.5 लाख रुपए ऑलरेडी अपियर हो रहा है, इसका 20% कितना हुआ? 1,70,000। इन दोनों को अगर मैं ऐड करता हूं तो अमाउंट कम्स टू 10,20,000। बट मैक्सिमम कितने ले सकते हो? सर मैक्सिमम जितने इनवॉइस हैं, जितना एलिजिबिलिटी है मेरा सेक्शन 16 सेक्शन 17 के अकॉर्डिंग, उतना ही ले सकता हूं। दैट इन दिस एग्जांपल वी हैव ऑफ रुपीस 10 लाख, सो सब्जेक्ट टू द मैक्सिमम लिमिट ऑफ 10 लाख, देयरफॉर एलिजिबिलिटी कितनी होगी? सर 10 लाख रुपए की होगी। नेक्स्ट, व्हेन कैन बैलेंस आईटीसी बी क्लेम्ड इन केस ऑफ द अवेलमेंट ऑफ द आईटीसी इज रेस्ट्रिक्टेड एज पर द प्रोविजन ऑफ रूल 36 सब रूल 4। The balance ITC may be claimed by the taxpayer in any of the succeeding month, provided details are uploaded by the supplier. He can claim the proportionate ITC as and when the details of the sum invoices are uploaded by the supplier, provided that credit on invoices, the details of which are not uploaded, remain under 20% of the eligible ITC, the details of which are uploaded by the supplier. ये 20% वाला formula तो almost clear है, और ये बात भी क्लेरिफाई हो चुकी है कि अगर आपने ड्यू डेट के बाद में कोई आ रहा है तो उसको आप नेक्स्ट मंथ में ले जाओगे। फुल आईटीसी ऑफ द बैलेंस अमाउंट मे बी अवेल्ड इन प्रेजेंट इलस्ट्रेशन बाय आर इन केस ऑफ द टोटल आईटीसी पर्टेनिंग टू द इनवॉइस द डिटेल्स ऑफ व्हिच हैज बीन अपलोडेड रीच टू 8.3 लाख। अच्छा फॉर्मूला दिया इन्होंने, इन्होंने कहा 10 लाख का इनवॉइस है तो मैं 10 लाख की आईटीसी कब लूंगा? तो 10 लाख को इन्होंने डिवाइड किया, जैसे हम रूल 35 में करते हैं ना सर, इंक्लूसिव मेथड वाला कैलकुलेशन, या हम जानते हैं कि अगर मैं कोई भी प्रोडक्ट बेचता हूं इंक्लूसिव ऑफ टैक्स, तो हम क्या करते हैं? वैल्यू डिवाइडेड बाय 100 प्लस टैक्स अमाउंट। यहां पे भी उसने क्या किया, 100 प्लस 20, 10 लाख डिवाइडेड बाय 100 प्लस 20। इसका मतलब क्या हुआ? जब भी इनवॉइसेस 8.3 लाख रीच हो जाएंगे, 8.3 लाख रीच हो जाएंगे, यू वुड बी एंटाइटल्ड टू टेक द फुल क्रेडिट ऑफ 10 लाख। In other words, taxpayer may avail full ITC in respect of the tax period as and when the invoices are uploaded by the supplier to the extent of eligible ITC divided by 1.2. Same is explained for case number 1 and 2 for the illustration provided at serial number 3 above R as under. R may avail the balance ITC of 2.8 lakhs. 2.8 कहाँ से आया? एक बार वापस पीछे एग्जांपल ले जाना चाहता हूँ। 7,20,000 टोटल था 10, तो lapsed ITC या not availed ITC कितनी होगी? सर 2,80,000।
और यहाँ पे कितनी थी 1,60,000। सो 2,80,000 की आईटीसी आर में अवेल द बैलेंस आईटीसी ऑफ 2.8 लाख इन केस ऑफ द सप्लायर अपलोड डिटेल्स ऑफ द सम ऑफ द इनवॉइसेस फॉर द टैक्स पीरियड इन्वॉल्विंग द आईटीसी ऑफ 2.3 लाख आउट ऑफ द इनवॉइसेस इन्वॉल्विंग द आईटीसी ऑफ 4 लाख डिटेल्स ऑफ व्हिच हैज नॉट बीन अपलोडेड बाय द सप्लायर। क्लियर? जैसे ही वो 2.3 लाख की इनवॉइसेस अपलोड कर देगा फॉर दैट पीरियड, तो आप 4 लाख की आईटीसी ले सकते हो। इसका मतलब क्या हुआ, फॉर एग्जांपल वो नेक्स्ट मंथ में 1 लाख का इनवॉइस चढ़ाता है तो आप 1,20,000 की आईटीसी ले सकते हो। दिस इज वेरी वेरी क्लेरिफिकेशन, वेरी गुड पॉइंट। आर में अवेल द बैलेंस आईटीसी ऑफ 1.6 लाख इन केस सप्लायर अपलोड द डिटेल्स ऑफ द सम ऑफ द इनवॉइसेस इन्वॉल्विंग द आईटीसी 1.3 लाख आउट ऑफ द आउटस्टैंडिंग इनवॉइसेस इन्वॉल्विंग रुपीज 3 लाख। 3 लाख कैसे आया भाई, उसने इनवॉइस कितना चढ़ाया था 7 लाख का, बैलेंस कितना था 3 लाख, तो 3 लाख की आईटीसी में से कुछ पोर्शन तो वो पहले ले चुके थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने 7 + 140 एक्स्ट्रा लिया था, तो 8,40,000 ले लिया था, तो बैलेंस जो 1,60,000 बचा उनकी आईटीसी कब लेंगे, जैसे ही 1,30,000 का इनवॉइसेस अपलोड करते हैं सप्लायर जीएसटीआर 1 के थ्रू, यू वुड बी एंटाइटल्ड टू टेक द क्रेडिट ऑफ 1.6 लाख। सर्कुलर नंबर 122, ये कोटिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर ऑन एनी कम्युनिकेशन इश्यूड बाय द ऑफिसर ऑफ द सीबीआईसी टू द टैक्स पेयर एंड अदर कंसर्न पर्सन। ये काफी अच्छा सर्कुलर है, बट इसमें मैं ये कह सकता हूं कि इसको पॉजिटिव तरीके से भी लिया जा सकता है और नेगेटिव तरीके से भी लिया जा सकता है। बिकॉज पहले हम पॉइंट पढ़ते हैं कि नो सर्च ऑथोराइजेशन समन अरेस्ट मेमो इंस्पेक्शन नोटिस लेटर इश्यूड इन द कोर्स ऑफ एनी इंक्वायरी इश्यूड बाय एनी ऑफिसर अंडर बोर्ड to a taxpayer or any other person on or after 8th of November 2019 without the computer generated document identification number being duly quoted prominently in the body of the such communications. However, there are some exception ki where DIN is mandatory in exceptional circumstances communication can be issued without auto generation of the DIN. Technical glitches ke karan ya शॉर्ट नोटिस देना पड़ रहा है या अर्जेंट सिचुएशन है या ऑफिसर आउटसाइड द ऑफिस इन डिस्चार्ज ऑफ हिज ऑफिशियल ड्यूटी है, तो ऐसे बहुत सारे रीजन हो सकते हैं जिनमें बिना डिन के भी उन्हें ये पावर है कि वो कम्युनिकेशन इश्यू कर सकते हैं, बट उन्हें वो रीजन राइटिंग में लिखना पड़ेगा। दिस इज अ वेरी गुड सर्कुलर, यू कैन रीड एंड इंश्योर दैट ongoing after 9th of November जो भी आ रहे हैं, जो भी changes आ रहे हैं या जो भी notices या communication आ रहे हैं उनके ऊपर DIN number हो। Now we look like to proceed for GSTR 9. What is the changes in the GSTR 9? What is the changes in the GSTR 9C? सबसे पहले removal of the difficulty order की बात कर लेते हैं, जिन्होंने date को extend किया। We all know that financial year 17-18 का जो extended डेट है फॉर फाइलिंग द जीएसटीआर 9 इज 31 दिसंबर 2019 एंड फाइनेंशियल ईयर 18-19 का जो ड्यू डेट है वो क्या है 31 मार्च 2020। क्लियर? अब हम बात करते हैं जीएसटीआर 9 में क्या चेंज हुआ। एक तो जो ब्रॉडर वे में मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूं, आई विल नॉट एक्सप्लेन ईच एंड एवरी लाइन आइटम। जहां पे भी 17-18 था एट मोस्ट ऑफ द प्लेसेस दे हैव आल्सो रिटन द 18-19 पीरियड एज वेल, बिकॉज दे लाइक टू मेक द This GSTR 9 and 9C for the both the financial year. तो जहां पे भी उन्होंने 17-18 का वर्ड, जैसे अगर मैं 8C की बात करता हूँ, यहाँ पे 8C में 17-18 का वर्ड था, तो उन्होंने साथ में क्या एड कर दिया, फॉर फाइनेंशियल ईयर 18-19 ITC on inward supply received during 18-19 but availed during April to September 2019. तो ये बात उन्होंने एड कर दी, दैट ओके। सो ये काफी जगह मिलेगा, इस पॉइंट को मैं डिस्कस नहीं करूंगा। अब मैं क्या डिस्कस करूंगा कि मेजर रिलैक्सेशन क्या था इन GSTR 9 and 9C. Again, ये भी 17-18 and 18-19 को add किया है. So, मैंने आपके लिए एक word file बनाई है और उस word file में जो existing instruction था और जो revised instructions है उसको मैंने comparative study के रूप में present किया है. अब मैं directly instruction number 4 इंस्ट्रक्शन की पैराग्राफ 4 में जा रहा हूं, जहां पे टेबुलर प्रेजेंटेशन था। मैं 4IJKL चारों को एक साथ लेता हूं, टेबल 4I 4J 4K एंड 4L ऑफ GSTR 9। वो क्या था,
डेबिट नोट, क्रेडिट नोट, एक मिनट दीजिए मैं आपको नोटिफिकेशन 74 भी आपको ओपन कर देता हूं ताकि आपको वो फॉर्मेट याद आ जाएगा. वैसे सभी को याद है कि जीएसटी 9 की टेबल क्या थी, बट फिर भी फॉर ईज ऑफ अंडरस्टैंडिंग मैं जीएसटी 9 की बात कर रहा हूं, जीएसटी 9 की बात कर रहा हूं, जीएसटी 9 में टेबल 8 टेबल 4 की बात कर रहा हूं. 4 में मैं क्या कह रहा हूं सर, एल आई जे के एंड एल की बात कर रहा हूं, क्रेडिट नोट, डेबिट नोट, सप्लाई और टैक्स डिक्लेयर थ्रू अमेंडमेंट, सप्लाई और टैक्स रिड्यूस थ्रू अमेंडमेंट, इनको ऑप्शनल बना दिया. मतलब अगर आप चाहो तो दिखा सकते हो, अदरवाइज यू कैन सो द नेट अमाउंट इन द अबव पार्ट. अबव मतलब बी से लेके ई तक ट्रांजेक्शन जो कि आपने बी से ई तक ऊपर दिखाया, पहले क्रेडिट नोट डेबिट नोट इनको अमेंडमेंट को सेपरेटली दिखाने की रिक्वायरमेंट थी, अब आप ऊपर ही नेट ऑफ कर सकते हो. अब मैं टेबल 5 की बात करता हूं, डिटेल्स ऑफ द आउटवर्ड सप्लाई मेड ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर ऑन व्हिच नो टैक्स इज पेबल. इसमें डी ई एफ में ई और एफ को ऑप्शनल बना दिया और उन्होंने कहा कि निल रेटेड और नॉन जीएसटी को सेपरेटली ना दिखाने की जगह आप चाहो तो डी में मर्ज कर सकते हो, एग्जेम्प्टेड में मर्ज कर सकते हो. अगेन एच आई जे के, अगेन इट्स टॉकिंग अबाउट क्रेडिट नोट डेबिट नोट अमेंडमेंट इन द सेम पैटर्न लाइक इन द टेबल फॉर रिलैक्सेशन दैट दे हैव गिवन, द सेम रिलैक्सेशन हैज बीन गिवन फॉर टेबल 5. आप चाहो तो सेपरेटली दिखा सकते हो, अदरवाइज यू कैन सो द नेट अमाउंट इन द टेबल रो नंबर ए टू एफ, 5 ए टू 5 एफ. नेक्स्ट आईटीसी वन रिलैक्सेशन, नो नीड टू बाइफर्केट द इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विस, यू कैन सो द एंटायर अमाउंट ऑन इन द इनपुट कॉलम इटसेल्फ. सेकंड रिलैक्सेशन रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, सो रिवर्स चार्ज देयर आर टू कॉलम सी एंड डी. So, अगर आपके पास डेटा अवेलेबल नहीं है तो यू कैन मर्ज द एंटायर इन द कॉलम नंबर डी, इन द रो नंबर डी, 6D में आप सेपरेटली, 6E में सेपरेटली ना दिखा के आप 6C और 6D को एंटायर मर्ज करके डी में दिखा सकते हो. टेबल 7, इट्स टॉकिंग अबाउट द रिवर्सल. रिवर्सल के काफी सारे प्रोविजन हमने डिस्कस किए होंगे पहले, रूल 37, 39, 42, 43, 17, 5, 21, 22. इसमें पहले वाले जो 5 है उनको ऑप्शनल बना दिया है, अगर आप चाहो तो यहां पे दिखा सकते हो, अदरवाइज दीज अमाउंट यू कैन मर्ज विद द एच रो इटसेल्फ, बट देयर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ द ट्रान एंड ट्रान टू रिवर्सल नीड टू बी डिस्क्लोज सेपरेटली. दिस अमाउंट यू कैन नॉट मर्ज विद द एच अदर रिवर्सल. अब मैं बात करता हूं इंपॉर्टेंट टेबल, टेबल 8 की, जो कि जीएसटी 2A वर्सेस 3B की बात करता है. उसमें क्या चेंजेस हैं एक बार वर्ड फाइल से हम डिस्कस कर लेते हैं. जहां पे 17, 18 था, साथ में 18, 19 को भी ऐड किया है और एक पढ़ लेते हैं पहले वाला, बाकी सभी में ऑलमोस्ट सेम है. फॉर द फाइनेंशियल ईयर 18, 19 इट मे बी नोटेड दैट जीएसटीआर 2 इज जनरेटेड एज ऑन 1st ऑफ नवंबर शैल बी ऑटो पॉपुलेटेड इन दिस टेबल. तो ये क्लेरिफाई हो चुका है, 18, 19 की टेबल जब हम जीएसटीआर 9 फिल करेंगे तो उसमें जो 2A का जो डेटा है वो 1st ऑफ नवंबर तक अपडेटेड है. For 17, 18 and 18, 19, the registered person shall have the option to upload the details for the entries in table 8A to 8D duly signed in the PDF format of GSTR 9C without the CA certifications. So 9C में जो auto-populated draft जो आता है, आपको मालूम है जब हम 9C भरते हैं तो वहाँ पे हम draft download कर सकते हैं. तो वहाँ पे हम इन data को use कर सकते हैं. So all the changes, there is no such relaxation. अब मैं बात करता हूं टेबल 10 एंड 11 की, टेबल 12 एंड 13 की. अगेन देयर इज नो रिलैक्सेशन इन टेबल 10, 11, 12 एंड 13. यहां पे एक क्लैरिटी दी है, हालांकि ये क्लैरिटी हमें थी पहले भी, बट फिर भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं. एनी आईटीसी व्हिच वाज रिवर्स इन द फाइनेंशियल ईयर 18, 19 एज पर द सेकंड प्रोविजो टू सबसेक्शंस 2 ऑफ सेक्शन 16 बट वाज रिक्लेम इन द फाइनेंशियल ईयर 19, 20. ये कौन सा है? सो 180 डेज वाला रिवर्सल. अगर 18, 19 में मान लो आपने वो रिवर्स किया है और आपने एक्चुअल पेमेंट किया 19, 20 में, तो आप क्लेम कब करोगे? 19, 20 में. जो ये आईटीसी क्लेम किया है, रिक्लेम किया है, ये कौन से ईयर में के रिटर्न में जाएगी? 18, 19 या 19, 20? आंसर वुड बी 19, 20, बिकॉज आपने पेमेंट 19, 20 में किया है, तो उसकी एलिजिबिलिटी भी 19, 20 में ही आएगी. Financial year 17, 18 and 18, 19, the registered person shall have the option not to fill this table. Clear? 15, A, B, C, D, again it made optional. Table number 15, demand ki baat karta tha, refund ki baat karte hain, aur inke regard mein is table ko optional bana diya. 16, again optional, 17, again optional, 18, again optional. 16 mein teen part te, ab ek baar wapas udhar jate hain, format mein,
16, table 15, refund and demand ki baat karta tha, optional. Table 16, supply received from composite, 143 wali deemed supply, job worker se jo maal receive nahi hua, goods sent on approval but not returned. Theek hai, all these three tables have become optional. Table 17, HS and wise of outward, HS and wise on inward. Again, it become optional. So, ab mere hisab se GST 9 mein kuch bhi nahi hai, jisme hame zyada dimag lagane ki zarurat hai. Every table has become optional. Now, you just need to ensure that it has been submitted in time. Ab main baat karta hu GSTR 9C ki. 9C mein kya relaxation hai? 9C mein jo major relaxation hai, wo hai table 5. अगर आप सेपरेटली दिखाना चाहो तो दिखा सकते हो, अदरवाइज यू कैन डिस्क्लोज द सेम अंडर 5O. If there are any adjustment required to be reported the same, it can be reported in the table 5O. Well, all the adjustment you can report. Again, mera wohi same suggestion hai, ya mera ek apna view hai, ki jahan tak data aapke paas bifurcated available hai, always report in the respective part. Always report in the respective row. To that extent, you can clarify at the time of assessment, at the time of any notice. So, agar inhone kuch option diya hai, agar inhone kuch hame फ्रीडम दिया तो उस फ्रीडम का हम यूज तभी करेंगे जब हमारे पास बाइफर्केशन अवेलेबल नहीं है. अगर इजीली अवेलेबल है तो दिस इज गुड टू रिपोर्ट सेपरेटली. ये टेबल 5 के रिगार्ड में रिलैक्सेशन है. टेबल 12 एंड टेबल 14, दीज आर द टू टेबल्स ऑफ विच दे आर आस्किंग अबाउट द डिटेल्स ऑफ आईटीसी. अगेन दिस हैज आल्सो बिकम ऑप्शनल. बट टेबल 12 में मेरे पास अभी भी मेरा यही पॉइंट है कि उन्होंने ऑप्शनल तो बता दिया, बट बुक्स वर्सेस जीएसटीआर 9 का रिकंसिलिएशन का कोई अगर इश्यू है तो वो कहां दिखाऊंगा. दैट there is one point ki you entire jo bhi aapka difference hai, difference aap directly table 13 mein aap detail mention kar sakte ho. Extract jo bhi aapki reason hai wo text ke roop mein mention kar sakte ho. I hope it's clear. Table 14 and certification ke part mein cash flow ka word jahan jahan likha tha wahan pe unhone word if available kar diya. Ye zaruri bhi tha bhai, cash flow statement har kisi SSC ke liye mandatory nahi hota, even though they are having they are required to do the GST audit. And इस पॉइंट को देख के आप सभी को काफी रिलैक्सेशन हुआ होगा, रिलैक्स हुआ होगा कि यहाँ पे ट्रू एंड जो पहले करेक्ट हुआ करता था और करेक्ट हमेशा हमें इंडिकेशन देता था कि कहीं हमें 100% तो डेटा चेक नहीं करना. अब यहाँ पे वर्ड क्या लिख दिया, ट्रू एंड फेयर व्यू विच इज इन पार एट अदर ऑडिटर्स. सो इसी के साथ मैं अपना ये वेबिनार कंप्लीट करता हूँ और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो भी आपके क्वेश्चन आंसर आप इस कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, अदरवाइज आप हमसे लाइव चैट पर बात कर सकते हैं विद ऑन ट्यूजडे 19th of November, tomorrow. Thank you very much.